Assalamu alaikum friends, welcome back to my channel Teacher Guide. I hope everyone is fine and doing great. Guys, I am back with my new video along with the remaining letters and their sounds. Without wasting time, let's move to our video. Previously I have told you and teach you about the formation of letter A and A, B, B. ठीक है, इन सब की मैंने अल्फ़ाबेट्स की फॉर्मेशंस भी आपको बताई थी, इनके साउंड्स भी बताए थे। आपको मैंने ये भी बताया था कि इनको इंट्रोड्यूस कैसे करवाना है, और मैंने रेड और ब्लू कलर में इन्हें क्यों रखा है ये भी मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ये सिर्फ एक प्रीव्यू के लिए है कि लास्ट टाइम हमने जे तक फॉर्मेशन सीखी थी, आज हम जे से आगे करेंगे, ठीक है। और उससे पहले भी मैं आपको ये भी बता दूं कि सर्कल टाइम कैसे और कितना होता है, उसमें क्या क्या होता है। ये कुछ लिस्ट हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसकी भी डिटेल वीडियो पीडीएफ वीडियो में ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन दी हुई है, उसमें मैं सारी चीज़ें गाइड कर चुकी हूँ, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। ये सिर्फ एक रिविजन के तौर पर मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने फ्लैश कार्ड्स का भी बता दिया था। इमेजेस, लाइन ड्रॉ, कलर प्रिंट्स आपको लेने हैं। मिस फ्लैश कार्ड बाद से लेनी है। हाइड ऑब्जेक्ट्स, पजल्स, ये एक्टिविटीज़ के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ठीक है। आज मैं कुछ न्यू एक्टिविटीज़ आपके लिए लेकर आई हूँ, लेटर के, एल, एम, एन, ओ, पी और क्यू से रिलेटेड, जिसकी फॉर्मेशन मैं आपको बताने जा रही हूँ। आप अपने बच्चों को घर में इस तरह की एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं कि के इस फॉर कैंगरू, तो कैंगरू कैसे बनता है। लायन, लायन कैसे बनाते हैं, उसे आपने किस तरह से क्रिएटिव करना है। आप किस तरह क्राफ्ट यूज़ कर सकते हैं, जिस तरह से यहाँ पर एक मग दिया हुआ है, देखिए सिंपल कार्ड शीट और बीट से मग बना हुआ है। एम इज़ फॉर मग, एन इज़ फॉर नेस्ट। आप इस तरह की आर्ट एंड क्राफ्ट की एक्टिविटीज़ अपने बच्चों को करवाएं, और इस आर्ट एंड क्राफ्ट को प्लीज़ डिस्प्ले किया करें इनकी रूम्स में, क्लास रूम्स में, घर में, हर जगह। अगर आप होम स्कूलिंग कर रहे हैं तो उसे घर में भी डिस्प्ले करें, ठीक है। उसके बाद हमें फर्स्ट राइटिंग प्रैक्टिस जो है वो बच्चों को देनी है हॉलो के, और उसके बाद हम डॉटेड देंगे, ठीक है। मॉन्टेसरी बोर्ड का मैंने बहुत जिक्र किया अपनी प्रीवियस वीडियोस में, तो मैंने सोचा आज आपको अपनी मॉन्टेसरी बोर्ड्स भी दिखा देती हूँ कि लाइंस वाले मॉन्टेसरी बोर्ड्स ये होते हैं, ये स्ट्रेट लाइन वाले मॉन्टेसरी बोर्ड्स हैं, ये ब्लॉक्स वाले हैं, और ये 4 लाइन वाले मॉन्टेसरी बोर्ड्स हैं। ये प्लेन मॉन्टेसरी बोर्ड्स होते हैं, जिनका मैंने आपको प्रीवियसली जिक्र किया है कि राइटिंग प्रैक्टिस स्टेप बाय स्टेप कैसे देनी है, ठीक है। ये सब एक रिव्यू है, और मॉन्टेसरी बोर्ड आपको दिखाने का मकसद ये है ताकि आपको पता होना चाहिए कि ये भी क्या चीज़ें हैं। अब आ जाते हैं हमारी फॉर्मेशन की तरफ। हम एक के कैसे लिखेंगे, ठीक है। के की फॉर्मेशन है अपर केस के, अप टू डाउन, आउट, गो डाउन, गो डाउन, आउट। अपर केस ए और लोअर केस ए के भी हम ऐसे ही लिखेंगे, अप टू डाउन, आउट, गो डाउन, गो डाउन। सिर्फ डिफरेंस ये है कि अपर केस थोड़ा सा ऊपर से बनेगा और लोअर केस थोड़ा सा नीचे से बनेगा। लेटर एल, अप टू डाउन, गो स्ट्रेट, आउट, अप टू डाउन, आउट। लोअर केस एल। अपर केस के का साउंड है ख, ख, और अपर केस एल का साउंड है आओ, और इसका साउंड है जैसे हम लॉलीपॉप खाते हैं। अब हम एम कैसे लिखेंगे, अप टू डाउन, गो अप, गो डाउन, गो अप, गो डाउन। एम, एम साउंड इज अप टू डाउन, go up, turn, go down, go up, turn, out. M sound is Now how we will write N? Up to down, go up, come down, go up, out. And how we will write lowercase? Up to down, go up, turn, out. N sound is N sound is O, go round. बहुत इजी है ओ लिखना। लोअर केस ओ, ओ साउंड इज ओ। P, up to down, go up, turn, out. लोअर केस P, P, up to down, go up, turn. अपर केस पी और लोअर केस पी की फॉर्मेशन सेम ही है, साउंड डिफरेंट है। पी साउंड इज फ, पी साउंड इज फ। पी के बाद हम लिखेंगे क्यू, मेक अ ओ राउंड, मेक अ लाइन, क्यू।
And how we will write lowercase? Make k, go up, come down, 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 flip, out. Q sound is qu. Q sound is qu. Q sound is qu. K L M N O P Q. आज हमने 3 अल्फ़ाबेट्स और उनकी फॉर्मेशंस और उनके साउंड सीखे हैं कि कैसे फॉर्मेशंस बनती हैं. प्लीज़ फॉर्मेशंस प्रॉपर फॉलो करें और अपने बच्चों को प्रॉपर फॉर्मेशंस ही सिखाएं. अगर प्रॉपर फॉर्मेशन नहीं सीखेंगे तो आगे जाके उनको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है. और साउंड्स भी प्रॉपर ही सिखाएं. ठीक है. प्रीवियस साउंड्स जो इससे पहले हैं ABCDEFGHIJK जे तक मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था. आज की वीडियो में हमने 5 और अल्फ़ाबेट्स 6 और अल्फ़ाबेट्स और उनके साउंड्स किए हैं. इंशाल्लाह अपकमिंग वीडियो में हम Z तक इसे कंप्लीट कर लेंगे. उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी. अगर इसे पसंद आई तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन किया करें अपने रिमार्क्स. टेक केयर. अल्लाह हाफ़िज़.